3 आरोप लगाया गया। पहला कि आप जो है 30 बरस तक पढ़ क्यों रहे हैं। प्रधानमंत्री जी 35 बरस में एमए किए हैं, हम 30 बरस में पीएचडी किए हैं, क्या गलत किए हैं मोदी जी, आप ही बताइए। तीसरी बात, ये जो है व्यक्तिगत आरोप लगा रहे हैं कि आप जो है खुले में शौच करते हैं, तो आपकी पार्टी के लोगों ने बलात्कार किया, तो आप जो है कांग्रेस से मिल गए, आप कांग्रेस से पैसा खा गए। आप समझिएगा इस पे, बहन की शादी में 10 करोड़, सुनिएगा इसका जवाब दीजिएगा। कांग्रेसी नेता सब जब बीजेपी के टिकट पे चुनाव लड़ करके मंत्री बन जाता है तो शरीफ हो जाता है, जब वो दूसरी पार्टी में रहता है तो भ्रष्टाचारी रहता है। भाजपा एक वॉशिंग मशीन है, इधर से डालिए उधर से सदाचारी बन करके निकल जाता है। ये जो व्यक्तिगत आरोप लगा रहे हैं उस पर सुन लीजिए। पहली बात, मेरे ऊपर अगर कुछ भी गलत हुआ होता ना रोहित जी, सुनिए ना, कुछ, अरे झूठ मत बोलिए, कुछ भी अगर हम गलत किए होते ना रोहित जी अगर हम कुछ भी गलत किए होते ना तो आपके मोदी चचा का इतना कुर्ता खींचे हैं ना कि आप फिर से हमको जेल में डाल दिए होते हैं। सुनिए, और आप बार बार जो है ना ये जो व्यक्तिगत आरोप आप लगाते हैं, इसलिए लगाते हैं कि आप आवाज को दबा दें। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जवाब देंगे कन्हैया, आपने बोला स्पेसिफिक बात करते हैं। एक बात याद रखिएगा कि सच को कभी भी झुठलाया नहीं जा सकता है। सत्ता का दंभ है ये सत्ता का दंभ है कि आप कागज दिखा रहे हैं कि आप एक राज्य में बते हैं। साहब, हम सड़कों पे हैं, एसएससी स्कैम में संघर्ष कर रहे हैं। कांग्रेस के साथ वक्त है बदलाव का।